Why is that clown watching us? Me and my friends may be trick-or-treating, but we're not looking for any candy. You're not gonna feel a thing. You kids better get the hell. Where'd they go? Skip that house. Don't go to the door. There's something wrong. Call that music. यार भाई, सुनसान रास्ते पे नहीं जाया करो। अगर आप लोग कहीं टूर पे जाते हो ना, तो रात को कोशिश करो बाहर नहीं निकला करो। बहुत खतरनाक है। हम यहाँ पे आए, बहुत लेट हो चुका है। तो ये देखो, ये आपको अजीब अजीब रोशनी दिखाई दे रही है। ये देखिए, ये देखिए, ये नजर आ रहा है। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, वो देखो, वो नजर। एक मिनट में इस तरफ दिखाए तो आपको जहाँ लाइट होता है ना, फिर नज़र नहीं आता। मैं लाइट बैन करता हूँ, एक मिनट चेक करता हूँ फिर। यार ये वो देखो देखो देखो, ये नज़र आ रहा है आपको? ये छोटी छोटी चीज़ें नज़र आ रही। इतनी क्या चीज़ है? ये देखो, इस तरफ देखो, मेरे पीछे। एक मिनट, नीचे गिर ना जाए, कुछ रोशनी भी नहीं है। ये देखो, ये एक मिनट यार, नज़र नहीं आ रहा। ये जहाँ पे लाइट लग जाती है ना, फिर ऐसा नज़र नहीं आता। अंधेरा होता है, वहाँ नज़र आता है। आप लोग भी ना जब कहीं टूर पे जाते हो ना, गांव देहात की तरफ, तो वहाँ पे रात को नहीं निकला करो यार। अजीब अजीब चीज़ें होती हैं यहाँ पे। या अल्लाह खैर, ये क्या हो गया? ये यार, अल्लाह खैर करे। ये देखो, बारिश भी बहुत तेज़ हो रही है, रात बहुत ख़राब है। इतना डर लग रहा है। ऊपर देखो, दूर दूर तक आपको कोई भी रोशनी नजर नहीं आएगी। इधर देखो, इस तरह देखो, ये ऊपर पहाड़ है पूरा। ये भी चूंकि लाइट बहुत कम है ना, तो नजर नहीं आ रहा। दूर दूर तक तो आपको यहाँ पे कुछ भी नजर नहीं आता, कोई भी चीज नजर नहीं आती यहाँ पे। इस तरफ देखें, इस तरफ मैं आपको कैमरा, और उस तरफ हुआ है। ये क्या चीज लग गया? मैं आपको दिखाया तो ये नीचे शोर की आवाज चेक करें, शोर की आवाज यहाँ पे देखें, नीचे देखो, ये देखो, वो नजर आ रहा है। ये पता नहीं क्या चीज़ है यार। ये देखो, अजीब अजीब आवाज़ें आती है यहाँ पे।